नमस्कार दोस्तों। जिसको भाई सर्दी खांसी जुकाम नज़ला छाती में बलगम जम गया है और दवाई ले लेके मेडिसिन खा खा के परेशान है और फिर भी आराम नहीं लग रहा है, उन लोगों को भाई एक फ्री का नुस्खा बता रहे हैं हम। फ्री का आपको अपने घर पे ही करना है और वो आपके किचन में यूज होता है। जो हम नुस्खा बता रहे हैं, आपको करना क्या है, खाना बनाने के बाद जो आप अपनी परात जो भी बर्तन में आप आटा बनाते हो, वो आटे का पानी रखना है आपको। खाना बनने के बाद आपको हल्दी और नमक और वो पानी जितना तवे पे आ जाए उतना पानी और आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच नमक डाल के उसे पकाइए अच्छी तरह। जब वो आधा रह जाए उसे उतार के और जब गुनगुना रह जाए, पीने लायक हो जाए, तो उसे सिप करके पीजिए। और उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना पीना है, सोने से पहले करना है आपको ये काम। तो आपका एक ही रात में नज़ला जुकाम खांसी जो भी है, बलगम जमा हुआ है, वो एक ही रात में ख़त्म हो जाएगा भाई। फ्री का नुस्खा है भाई। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।